नाव में करीब 40 लोग सवार थे। चंबल नदी हादसे पर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने संवेदनाएं जताई है। कोटा में खतौली क्षेत्र में चंबल डीबरी के पास नदी में नाव पलट गई। घटना बेहद दुखद और दुर्भाग्यपूर्ण है। हादसे का शिकार हुए लोगों के परिजनों के प्रति मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने संवेदनाएं प्रकट की है। अशोक गहलोत ने अपने ट्विटर में कहा है कि प्रभावित परिवारों को मुख्यमंत्री सहायता कोष से मदद के लिए निर्देश दिए हैं।